ये है पाकिस्तान का नंबर 1 रेसर जो स्पीड में बुलेट ट्रेन को भी धूल चटा दे, और ये है इंडिया का सबसे खतरनाक रेसर जिसने फाइटर जेट को रेस में पीछे छोड़ा। पाकिस्तान वाले कहते हैं कि हमारा रेसर दुनिया में नंबर 1 है और इंडिया वाले कहते हैं कि हमारा रेसर ही सबसे बेस्ट है। फिर इन दोनों में स्टार्ट होती है एक खतरनाक रेस जो इतनी खतरनाक होती है कि यह दोनों एक दूसरे को आगे निकलने नहीं देते। फिर ये दोनों एक साथ रेस को फिनिश कर देते हैं जिसे ड्रॉ हो जाता है। अब फैसला आपके हाथ में है। पाकिस्तान को जिताने के लिए कमेंट करो और इंडिया को जताने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करो। देखते हैं कौन जीतता है।